जय भीम जी, जय भारत जी। अज पंपां दा देखो रश, तो पता लगा कि शायद 2-3 दिन तो पंप बंद रहणगे। पंपां ने रस्सी लाती हुई कि साढ़े को तेल है नहीं। तो देखो बेचारे का हाल, लोगों का रश देख लो किन्ना हैगा। देखो लाइनां लगियां हुई पिछे तक, वो देखो लोग लाइन ते लाओ, करतार दी बस भी खड़ी है। बाकी देखो की हुंदा।